हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल, जहां पर मैं बात करता हूँ टेक और टेक से रिलेटेड चीज़ों की। आज हम अनबॉक्स करने वाले हैं हैवेल्स का हेयर ड्रायर। सो चलिए देखते हैं इसका अनबॉक्सिंग। इसके साथ हमें मिलता है एक इंस्ट्रक्शन मैनुअल। एक नोजल जिसे आप अटैच कर सकते हो। इसमें है फोल्डेबल हैंडल जो कि इसे ट्रैवल फ्रेंडली भी बनाता है। नोजल को हम इस तरह से अटैच कर सकते हैं। अब इसे ऑन करके देखते हैं। अब देखते हैं इसके फीचर्स। इसका मॉडल नंबर है HD3171। ये 1600 वैट में अवेलेबल है। इसका पावर कॉर्ड है 1.8 मीटर लॉन्ग और इसमें 2 साल की गारंटी भी है। इसमें 3 हीट मोड और 2 स्पीड मोड भी है। इसमें डिटैचेबल नोज़ल भी आता है। इसमें हेल्थ ब्रीज मोड है जो कि बालों को हेयर डैमेज से बचाता है। इसमें हीट बैलेंस टेक्नोलॉजी का यूज़ किया है, जिसमें थर्मोस्टेट का यूज़ किया है जो कि ओवर हीटिंग से बचाता है। इसे आप परचेस कर सकते हैं डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से।